हेलो फ्रेंड्स, हाय। मैं आपके सामने एक और वीडियो लेके आया हूँ जो कि है ब्लूटूथ स्पीकर का। और इस स्पीकर का नाम है बोट स्टॉर्म 600, जो कि मैंने फ्लिपकार्ट से मंगाया था जब सेल लगी थी। तो इसको मैंने मंगाया था 1699 में से। आज तो उस पर होगा 2100 का फ्लिपकार्ट पे। तो मैं इसकी अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ। अनबॉक्सिंग तो मैं कर चुका हूँ, बट मैं एक बार फिर से आपके लोगों के लिए करना चाहता हूँ। तो मैं अनबॉक्सिंग करता हूँ उसकी। देख सकते हैं आप, स्पीकर है। स्पीकर, इसके साथ क्या क्या मिलता है। एक ऑक्स केबल मिलती है और यूजर मैनुअल कार्ड्स, जिसका कुछ मतलब नहीं। एक वारंटी कार्ड और मिलता है जो कि मैं निकाल के रख चुका हूँ। इसको चार्ज से करते हैं, स्पीकर को देखते हैं। ये स्पीकर है जो कि फुल वाटर प्रूफ है। वाटर, पानी जाए कुछ भी जाए कोई दिक्कत नहीं। इसको मैं हटा के रख दिया है। इधर आप देख सकते हैं ऑक्स और चार्जिंग के लिए, और ये पावर ऑन बटन देख सकते हैं आप। एकदम क्वालिटी इसकी बेटर है, बहुत ही बिल्ड क्वालिटी अच्छी है इसकी। और इसकी बेस इसकी बहुत ही अच्छी है। अगर आप बेस के लिए लेना चाहते हैं जो बिल्कुल ले सकते हैं। इसकी आवाज़ ही बहुत क्लियर है, बहुत ज़्यादा है इसमें आवाज़। और इसका बैटरी भी अच्छा खासा है, बैटरी बैकअप भी इसका अच्छा है, पूरे दिन चल जाता है। इसको मैं ऑन करके दिखाता हूँ आपको। देखिए ऑन हो चुका है। और इसकी स्पीड देख सकते हैं, ब्लू बहुत स्पीड से दौड़ रहा है, ताकि ये अभी कनेक्ट नहीं हुआ है। मैं इसको कनेक्ट करके दिखा देता हूँ आप लोग को। ये देखिए बहुत फास्ट कनेक्ट होता है। 4.1 का इसका वो है, कनेक्ट हो चुका है। अब मैं इसको आपको बजा के दिखा सकता हूँ। कॉलिंग पे भी बहुत अच्छी आवाज़ आती है, देख सकते हैं आप। और इसको वाइड एंगल में भी रख सकते हैं ऐसे। और इसकी आप बेस खुद देख सकते हैं, बिल्कुल कम से मैं बजाऊंगा। मैं लूंगा लेफ्ट क्योंकि 60% है अभी। चलते हैं, आजा आजा हवा में उड़ते हैं, जाना हम तुम पे ही मरते हैं, चलो ना कहीं भाग चलते हैं। बैठ चिपक के आजा मेरी बाइक पे, मौसम अच्छा है चलेंगे लॉन्ग ड्राइव पे। अच्छा, दूसरा गाना बजा के दिखाता हूँ आपको। हाय नखरा तेरा नी, हाय रेट गबली, खाना खाना तो सवाल कर बेली दे किन्ने। बहुत ही अच्छी इसकी आवाज़ है। अगर आप देखना चाहते हैं इसकी बेस कितनी है तो मैं आपको दिखा देता हूँ, जरा नीचे रख के। मर देने किन्ने पहला तुम्हारे हाथ में, हाय नखरा तेरा नी, हाय रेटेड गबरू तुम्हारे हाथ में, मुंडे पागल हो गए ने, तेरे गिन गिन लग दे हुलारे। तो आप इसकी बेस देख ही चुके होंगे कैसे ये फूल रहा था। बहुत हाई बेस है इसमें, बहुत ही अच्छा स्पीकर, बिल्ड क्वालिटी अच्छी है। मैं इसको 3 महीने से यूज कर रहा हूँ, 3-4 महीने से। बहुत ही अच्छा है इसका बैकअप सब कुछ। पानी आनी वाटर प्रूफ फुल है, पानी में डालो कहीं भी डालो कुछ भी करो। और सबसे अच्छी इसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छी, चाहे कितने ऊपर से फेंक दो 10 मीटर से कुछ नहीं होगा। सब मैं ट्राई कर चुका हूँ इसका। अगर आपको इसको लेना है तो मैं डिस्क्रिप्शन लिंक में आपको दे दूँगा, आप वहाँ से परचेस कर सकते हैं। एंड इसकी वॉइस बहुत ही अच्छी है। अरे ऑफ कर दिया था मैंने। देख सकते हैं आप, बहुत जल्दी कनेक्ट हो गया है। हाथ विच पाया चूड़ा, हाथ भी ना आउंदा।
ते दिमागी उत्ते छा गए ब्यूटीफुल हो जी जे तू जिंदगी च आ गई हाय नी गुरुदेव। यहाँ से वॉल्यूम बढ़ती है, फुल है, यहाँ से कम होती है, यहाँ से चेंज होता है ऑक्स और ब्लूटूथ का, यहाँ से गाना नेक्स्ट और प्रीवियस होता है। दूसरा गाना लगाते हैं। सानू आदा नी प्यार ना पतोल की थल्ले नचदियां बोतलां मन्ना फुल पुराना लग वेचिया नाले शौक नाल रखियां ने गड्डियां यार। मैं सिंपल गाना बजाने जा रहा हूँ जिसमें कि कोई वो नहीं होगा, बेसेस वगैरह, इसकी आप आवाज़ सुन सकते हैं, क्वालिटी देख सकते हैं। हर घड़ी तू होके जुदा हम ना जुदा हो सके आवाज़ तो आप देख ही चुके होंगे। ये इसका भी बॉक्स है, बॉक्स पे कुछ लिखा नहीं है, वैसे तो मेंशन नहीं किया गया है इस पर, जो भी लिखा हो आपको मैं दिखा दूँगा। आप देख सकते हैं 10W स्टेरियो स्पीकर की वो है, पावरफुल बेस, IP66 रेटेड वाटर प्रूफ है और बहुत सारी चीज़ें दी हैं। 15 mAh की बैटरी है, 1500, 8 घंटे नॉन स्टॉप बैकअप है, इतना आपको किसी में नहीं मिलेगा। कलर ब्लैक है, उसको आपको फुल वारंटी मिलती है 1 साल की। इसका रेट आप देख सकते हैं 399 रुपये है और बहुत सारी चीज़ें हैं। बहुत ही अच्छा स्पीकर है, आप लेना चाहे तो ले सकते हैं। सो थैंक यू, प्लीज़ सब्सक्राइब चैनल एंड शेयर कीजिए।